भैया कहाँ जाना है? मायावती के ढाबे पे। भैया लेटो आओ। यहाँ जाना है यार, आगे क्या बोलते हैं अपने मिश्रा जी के यहाँ पे। बैठो। अरे भैया कहाँ बैठे? अरे यार भैया थोड़ा सा। ओ भैया पैसा पूरा दिया है मैंने, सो के जाऊंगा मैं। भैया 2 मिनट रुको, तुम्हें कूलर की हवा खिलाता हूँ। कहाँ पे? Bye.